बंटा दौड़कर बॉक्सर के पास आता है और बॉक्सर को एक गजब बात बताता है, जिससे बॉक्सर बंटा को 500 की नोट देकर बंटा के साथ चला जाता है। और अब फिर से बंटा दौड़कर लंबू के पास आता है और लंबू को एक गजब बात बताता है, जिससे लंबू भी बंटा को 500 की नोट देकर बंटा के साथ जाने लगता है। और अब ये तीनों इस चुगलू के पास जाकर इसको भी बंटा एक गजब बात बताता है, जिससे चुगलू बंटा को 500 की नोट देकर बंटा के साथ जाने लगता है। और थोड़ी ही दूर जाकर ये चारों कुछ इस खूबसूरत परी को देख लेते हैं, जिसको देख ये चारों बहुत खुश हो जाते हैं। तभी ये सभी एक एक करके अपने अपने मोबाइल उसे देकर उससे नंबर लिखने को कहते हैं। तभी उनकी गर्लफ्रेंड उनको ऐसा करते देखकर अब जो इनका हाल करती है उसे जानने से पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो जब ये लोग उसका नंबर ले रहे होते हैं तभी ये दोनों भी उनके पास जाकर देखती है, जहाँ तो ये सुकड़ू अपनी कलाकारी दिखाता है, जिससे ये सभी बड़े खुश हो